गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। मैं अभी अभी जस्ट उठा हूँ और उठते ही सबसे पहले मैंने स्टॉक मार्केट का हाल देखा। मज़ा आ गया भाई। आज जो मार्केट में बूम मिला, आज गैप अप आया, मज़ा आ गया। बस अब उठ के यार डाइट लेते हैं। क्या सेशन था गाइस आज, मज़ा आ गया। यहाँ जैसे मैंने एंट्री लिया था, इधर जैसे और यहाँ पे एग्जिट किया था, मज़ा आ गया आज तो। सो दिस इज़ बैंक निफ्टी चार्ट। Also, I'm done with the trading. Also I'm done with the stock market today. बहुत सही प्रॉफिट था। बस अब ऑफिस से काम चल रहा है, मीटिंग है यार थोड़ी। और देखो मीटिंग चल रही है एंड मार्केट जाना है। इसके बाद थोड़ा कुछ काम है, बैंक भी जाना है एक बार। अब दाढ़ी कटवानी है यार, बहुत बड़ी हो गई है। मिलता हूँ यार मीटिंग के बाद सीधा गाड़ी में। Ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. बैंक जाना है और थोड़ा कुछ काम है, बाल वगैरह भी कटवाने। यार मैं यहाँ से जा रहा था, यही रास्ता जाने का। ये ट्रक फंस गया आगे, एक्चुअली गलत साइड आ गया, इसको दूसरी तरफ जाना था। अभी बैक नहीं जाना है, ट्रैक्टर मंगवा रखा है। अब देखते हैं, मुझे लग नहीं निकलेगा ट्रैक्टर से। लेट्स सी। तो भाई अभी ट्रैक्टर मंगवा दिया है देखते हैं क्या होता है। यार ये बांध दिया है। देखो क्या होता है अब। चल गया चल गया चल गया। रुक गई भाई। हाँ जी, ड्राइवर हल्का लग रहा है मुझे यार। ये रुकी रुकी रुकी। निकल गया फिर बंद हो गया। भाई खड़ा हो गया ट्रैक्टर पर। भाई इस बार खींच रहा है। हाँ शाबाश, खींचो खींचो। भाई हो गया भाई। बैंक से वापस आ गया हूँ और प्लान था ये बाल और बियर्ड कटवाने का, हो नहीं पाया, ज़्यादा टाइम लग गया बैंक में। अभी घर निकल रहा हूँ, फिर यार जिम में निकलना है, जिम के लिए लेट आ रहा हूँ। तो यार घर पहुँचता हूँ, फिर फटाफट जिम के लिए निकलते हैं। सीधा जिम में मिलता हूँ आपसे। कहाँ आ रहे हो बेटा? अरे यार ये क्या, कहाँ आ गए छोटे छोटे। तो इनको हटाना पड़ेगा पहले। आजो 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 आजो। ओए क्या हुआ? काऊ काऊ काऊ। Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. So guys, chest and shoulder workout done. घर चलते हैं, डाइट लेते हैं. सो ये तंदूरी चिकन रेडी हो गया है. लास्ट डाइट. ओह डिलीशियस. खाते हैं इसको अब. सो ये अपनी लास्ट डाइट है. इसके बाद ग्रीन टी भी नहीं है. फिर आई एम गुड टू गो फॉर स्लीप. Let's eat it. Very delicious, very juicy. Oh. Cheers guys. So routine done, gym done, workout done. आज स्टॉक मार्केट बहुत मस्त था. So awesome day. ठीक है फिर. गुड नाइट. Cheers.